हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज का व्लॉग मैंने स्टार्ट कर लिया है। तो आज के व्लॉग में देखिए आप, मैं आज सारा दिन क्या करूँगी। आज हमने न्यू फ्रिज की अनबॉक्सिंग। ये मेरे हस्बैंड जी हैं, ये न्यू फ्रिज की कर रहे हैं अनबॉक्सिंग। तो देखते हैं इसमें किस कलर का फ्रिज होगा, कैसा होगा, इसकी लुक देखते हैं कैसी है। तो गाइस मैं आपको दिखा देती हूँ हमारा फ्रिज कैसा है, किस कलर का है। तो ये है मैरून कलर का। बाहर से इसका प्रिंट भी बहुत अच्छा है और फ्लावर बने हुए हैं, और अंदर से इसका स्पेस काफ़ी ज़्यादा है। इसमें अपने फ्रिज से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें अच्छे से स्टोर कर सकते हैं। देखिए मेरा लंच टाइम शुरू हो गया है, तो मैंने बनाया नमकीन राइस। तो उसके बाद हम शाम का डिनर तैयार करेंगे। उसमें देखना अब हम आज में क्या बनाऊंगी। गाइस देखिए, मैं अपनी डिनर की तैयारी करने लगी हूँ। तो इसमें बनाऊंगी आज मैं कटहल की सब्जी। तो देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, और मैं कटहल को अच्छे से रेड ब्राउन करके अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो देखते रहिए, मेरा ब्लॉग में बने रहिए। मेरे ब्लॉग देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिए। तो देखिए आपको मेरे कटहल की रेसिपी कैसे लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।